लाइट करो ना। सुना आप लोगों ने, तो अभी टाइम हो गया है गायों का दूध निकालने का। तो चारों तरफ से माँ माँ की आवाज सुनाई दे रही है। देखिए, ये यहाँ से बोल रही है और अभी यहाँ पर मेरी भाभी गाय का दूध निकाल रही है। आज इनकी बारी है। ये गाय का दूध निकलना बहुत ही कठिन होता है। हाथों में दर्द होने लगता है, क्योंकि 3 से 4 लीटर दूध हाथों से निकालना, वो भी उंगलियों की मदद से। और गायों का ध्यान भी रखना, लात ना मार दे, बहुत ध्यान रखना पड़ता है। क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है, कोई दूसरा यहाँ पर अनजान आ जाए या कोई खड़ा रह जाए तो ये पीछे से लात मारती है। तो इसीलिए यहाँ पर इनके पैर को बांधा गया है। कई गाय ऐसी होती है जो शांत होती है, वो खड़ी रहती है तो लात नहीं मारती। तो चलिए इनका काम करने देती हूँ, वरना ये अभी मेरी आवाज़ सुनेगी तो ये भी भड़क जाएगी। फिर बारी है इनकी, ये राह देकर बैठी है। अब इनकी बारी आएगी। अभी के लिए 2 गायें ये दूध दे रही है और ये कब से चिल्ला रही है यहाँ से, मैं अकारी नो छे ने वाछड़ी छे ने। देखो कैसे देख रही है अपने माँ के सामने। ये यहाँ से देख रही है, वो वहाँ से देख रही है। देखो, जानवर भी समझते हैं मन की भाषा, और टाइम होने पर अपने आप ही शुरू हो जाते हैं। तो चलिए बने रहना ऐसे ही। देखो देखो ओ क्या हो रहा है। कमा की फरमाइश, कमा आ गया है। अभी कमा बोलेगा। क्या बोल रहा है कमा? ये देखो, ये हमारे कमा की फरमाइश है। ये हमारा छोटा कमा और बड़ा कमा दोनों ही गा रहे हैं। तारा सुबह से लगातार ऐसे ही मिट्टी से खेल रही है यहाँ पर, जब से आई है तब से। और अभी शाम के 6 बजे फिर भी यहाँ से हिलने का नाम नहीं रही है। देखो कितनी मिट्टी पसंद है तारा को। पूरा दिन जब भी यहाँ पर आती है ऐसे ही खेलती रहती है। देखो दिल की आरज़ू। चलो तुम खेलो, हम गाय देते नहीं जल्दी है। चलो काली के लिए तो भाई की बारी है, वही दूध निकालेगा। और ये देखो 1 महीना थे इनका बिहानी ने। दिवाली दिवाली हाँ 1.5 महीना थी। आज वक्त एनी वासड़ी मस्त आई है। आज वक्त मस्त है माम, देखी थी। आखो आचर धावे रायडू केवी नाखे जो तो आ जेवा ते वंदा हाथ में नथी ओली मस्त था वासड़ी के आ ना आनी आ 1.5 મહિનાની છે। તો એમ કે વરસાદ હોય ને કે વાસણ મોટા થઈ ગયા। કપિલ દોય તો ન થાય કા। ये एक तकलीफ थई ने। हां कई महीने 2.5 મહિનાથી હે। ઓહ
પણ એમાં મટીરિયલ પાછું લાગે એટલે વધારે काम मैं कीधु रोकावती कि नहीं दीवाबत्ती करवा जाऊं बस शांति जो घेर रही है हिंदी भाषी लागे तार भेगा हिंदी भाषी है मजा आवे ना भाई ये ना समझे गुजराती हाँ पीवो હોય તો हाँ हाँ भाई बाकी हाल जाओ तो मिलती हूँ घर जाके आप लोगों से मानव से बात हो रही है घर और 20 साल में पहली बार ऐसा हुआ है कि आज धारा के पापा पूरा दिन मेरे भाई के घर रुके, यानी कि मेरे उनके ससुराल में रुके, वरना वो दोपहर को जाते हैं तो एक बार तो घर आते ही है, पर आज पूरा दिन वहाँ पर ही रुके, सिर्फ नाश्ता लेने के लिए ही गए थे ना मार्केट, घर पर नहीं आए। तो ये देखो कितनी गजब बात हो गई कि अपने ससुराल में पूरा दिन रुके। ये धमकी मारी थी खाओ ना कुछ सुनो, मैंने कुछ भी कहा आप लोगों के सामने है पूरा दिन का अपडेट, मैंने आपके साथ सारी वीडियो शेयर की। आपको कहीं से भी ऐसा लगा कि मैंने इसको धमकाया या डांटा था, आप सच में बताना, कमेंट में जरूर बताना कि ये बोल रहे हैं ये सच है या मैं बोल रही हूँ सच है। वीडियो में कोई बोले नहीं, मैं आपके सामने खुली किताब ही हूँ, जो भी सच झूठ जो भी होता है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, आप लोगों को पता ही होगा। फिर आपकी मर्जी है मेरी बात माननी है या इनकी बात माननी है, वो आपको डिसाइड करना है। पर मैं दिल से और भगवान को साक्षी रह के बोल रही हूँ कि मैंने एक शब्द भी इनको कहा हो तो देखो कितना डर है मेरा इनको, मुझसे कितना डरते हैं। पानी भी मुझसे पूछ कर पीते हैं, अपने आप पानी भी नहीं पीते, इतने डरते हैं मेरे पति मुझसे। बस ये सुनना था आपको, सुन लिया आप खुश, बस आप खुश तो मैं खुश। तो चलिए इसी बात पर आज का वीडियो यहीं पर रखते हैं, और आपको बहुत ही मजा आया होगा ये वीडियो देखकर और ये हमारी सारी मस्ती बातें देखकर। तो आप मेरे पतिदेव के कहने पर तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए अब तो। आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना और अच्छे से कमेंट देना। तो इसी तरीके से मैं कल फिर मिलूंगी एक अच्छे से व्लॉग के साथ। आज के लिए इतना ही, बाय, जय श्री कृष्ण एंड जय भोलेनाथ, जय गिरनारी।